शौक करो भाई, एक बजरा पैर का लगा लगाया जोड़ा है। शौक करो जी। ये कबूतरी है, आँखों का शौक करो। ये इसके परपल्ले हैं भाई, देखो। ये पंजों का शौक करो, बिल्कुल जामुनी पंजे हैं। ये मेल है भाई कबूतर, लगा लगाया पैर है। पल्लों का शौक करो भाई। ये परपल्ले भाई, ये इसके पंजों का शौक करो। किसी भाई को चाहिए तो बता सकता है, कांटेक्ट कर सकता है। ये इसकी आँख का शौक करो भाई।